मान ले रहे होंगे ओ ठीक है 20 फुट है मैं बता दूं है 20 फुट है और 20 फुट में है और है 2 20 में ठीक है और 3 20 में और डेढ़ 20 में और एक सूत में कितना mm है 12 mm 8 mm 6 mm 8 mm है और सीढ़ी हो पत्ती 10 mm 8 mm समझाने कौन 1.5 इंची में